तो आज साउंड चेक करेंगे, आप लोग भी देखिए। फिलहाल हम साउंड चेक करने वाले हैं। देखिए मेरा यही सब मशीन है और मिक्सचर है। मेरा 2 मशीन लगा है और ये मिक्सचर है। और ये देखिए ऑलरेडी मेरा सेटअप आज ही फाइनली रेडी हो चुका है। ये मेरा सेटअप है, इसी को आज फाइनली मैं खुद फिटिंग किया। ट्यूटर और 215 आज फिटिंग हुआ है। तो और कुछ देरी के बाद वेट करिए, अभी साउंड चेक करने वाले हैं। आप लोग का साउंड सुना ही देगा, सुना रहा होगा साउंड देखिए। साउंड अभी चालू किया हुआ है मशीन, जस्ट चालू करेंगे। आप थोड़ा देर रुकिए, साउंड चेक करके भी दिखाते हैं आप लोग को। अभी चालू हो गया है, देखिए आप लोग को दिखा रहे हैं हम कैसा दे रहा मेरा माल में साउंड। हम हैं ऑलरेडी नवाबगंज वाले लोग हमको प्यार से अंशु डीजे कहते हैं। बड़ी बोझ नवाबगंज वाले। अरे बेटा ये महामारी में ज्यादा ना उड़ा, नहीं तो तुम्हार तबियत ढील हो जाई। और हमारे डीजे का आवाज सुनता ही मान तुम्हार जहांगिया गील हो जाए। बेटा जंगल में सिर्फ शेर का राज होता है, जिसकी दहाड़ होती है सिर पर उसी के ताज होता है। बेटवा तोहरे जैसे लोखड़ी हम बहुत देखे यही। जब हम बजाते हैं तो तुम्हारे जैसे लोखड़ी तुम दबा के भाग जाती हैं। लोखड़ी सारे हम हैं आंसू डीजे, बड़ी बोझ नवाबगंज वाले लोग हमको प्यार से आंसू डीजे कहते हैं। बड़ी बोझ नवाबगंज वाले।